हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बैटरीपेयर अड्डा। तो दोस्तों, एक वीडियो के साथ फिर लौट आया हूँ मैं आपकी खिदमत में। तो दोस्तों, ये बैट मिस्टर एमएल ऑस्टिन का है, जो कि केरला से रिपेयर के लिए आया है। तो दोस्तों, इस बैट के बारे में हम बात करते हैं। ये एक सीए का बैट है 15,000, जो कि काफ़ी अच्छा बैट है और काफ़ी ही ज़बरदस्त बैट है। तो दोस्तों, इस बैट के अंदर जो प्रॉब्लम थी, वो मेन प्रॉब्लम इनसाइड ग्रेन्स की थी, और फाइनली इसके अंदर डन कर दिया गया है एंड साइड एज भी इसके रिपेयर किया गया है। तो दोस्तों, ये काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है कि साइड एज और इनसाइड ग्रेन्स रिपेयर करना। इसके अंदर हैंडल भी रिपेयर किया गया है, मगर वो वीडियो स्किप कर दी गई है। तो दोस्तों, फाइनली इसको अच्छे से रिपेयर कर दिया जाएगा। अगर दोस्तों, कंडीशन तो बाकी आपको मालूम ही है। अगर किसी को बैट रिपेयर की रिक्वायरमेंट है या कस्टम बैट की रिक्वायरमेंट है, तो डिस्क्रिप्शन में छोड़ो यार, डिस्क्रिप्शन में फ्रंट स्क्रीन में मेरा मोबाइल नंबर मिलेगा, सीधा वहाँ से मुझे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हो। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो यार सब्सक्राइब बटन क्लिक कर दो यार, रेड है उसको यार और रेड कर दो, और हो सके तो यार बेल आइकन भी प्रेस करना। मैं चाहता हूँ इस पे जितने व्यू आए उतने ही सब्सक्राइबर गेन हो। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक और शेयर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। जय हिंद, जय भारत मेरे देशवासियों।
What we do here is go back.